हेलो दोस्त, आज हम बात करेंगे एक नई मेडिसिन के बारे में, टोरेक्स कफ सिरप, जिसका नाम है अलविदा खांसी। ये टर्क्यू कंपनी का है जो 100 ml के बॉटल में आता है। इसमें कंपोजिशन है डाइफेनहाइड्रामाइन HCl और हाइड्रेट अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट। ये मिंट फ्लेवर का है। इसका मेनली यूज जो है कफ को बाहर निकालने में, कफ को पतला करने में, और किसी भी एलर्जिक समस्या से बार बार हमको खांसी की समस्या हो जा रही है तो इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है।